रेयर पिंक पैरेट दिखा रहे खन्ना हाथ में पकड़ के। वो देखो जी गाइस, आपको सींग भी निकले हुए हैं। वो मकाओ पैरेट की मकाओ पैरेट आ गया गाइस। ये चेक करें, दो गाइस मकाओ पर। और पिंक पैरेट सबसे रेयरेस्ट पैरेट की पिंक पैरेट यहाँ पे था और इधर नहीं है, आगे है। पिंक पैरेट वो उधर आगे है। देखो आदमी पकड़ के खा रहे भाई मेरा भाई फिर आगे पिंक पैरेट किधर है भाई? पिंक पैरेट इसके साथ था ये। वो गाइस वो ऊपर है गाइस। पिंक पैरेट सबसे रेयरेस्ट, वो देखे अब तक का सबसे रेयरेस्ट पैरेट है गाइस वो। इधर है ये। एक और मकाओ पैरेट, ये देखे वो साइड पे भी है। इतने बड़े गाइस आना जिराफ के पास चले। आज जिराफ भी चले जाते हैं। तुम उनको पहले रोलर कोस्टर दिखाओ यहाँ भाई रोलर कोस्टर भी दिखा। और रोलर कोस्टर तो उधर भी है, वो देख चुके होंगे रोलर कोस्टर। गाइस वो दोनों के उनके दोनों के दरमियान में कुछ हो रहा है, शायद रोटी वोटी खा रहे हैं वो दोनों। रोटी बोटी खा रहे हैं। फिर मकाओ पैरेट। ओह वाओ, ओ भाई इनके ऊपर सींग भी निकले हुए हैं। सींग ओ किधर बढ़ गए भाई? यार ना यार जिराफ में पैरेट।